सो गाइस हमारे जेटलैब स्टोर पर हम लोगों ने एक Intel i7 13 जनरेशन बिल्ड किया है जिसमें 1378K की कॉस्टिंग है 43,000 रुपीज। इसको हम लोग पेयर कर रहे हैं RTX 3060 Ti ASUS टफ गेमिंग मॉडल से जिसकी प्राइसिंग है 46,000 रुपीज। पेयर कर रहे हैं मदरबोर्ड के साथ Z690 UD-AX गीगाबाइट की तरफ से आने वाला जो पड़ेगा 21,000 का। इसके बाद हम लोग रैम यूज कर रहे हैं 16 GB की 2 स्टिक्स यूज कर रहे हैं क्लॉक्ड एट 3600 MHz जिसकी प्राइसिंग है 4600 रुपीज ईच रैम। एंड इसके बाद अगर SSD की बात करें तो वी हैव गॉन विद Kingston KC3000 जो है 9441 TB वेरिएंट। इसके बाद अगर बात करें पावर सप्लाई की तो वी हैव गॉन विद EVGA 850 वाट गोल्ड रेड पावर सप्लाई जो उनकी सुपरनोवा मॉडल आता है एंड दैट इज फॉर 9800 रुपीज। इसके बाद बात कर ले अगर लिक्विड कूलर की तो वी हैव गॉन विद कूलर मास्टर ML360L V2 ARGB लिक्विड कूलर जिसकी प्राइसिंग है 8850 रुपीज। एंड फाइनली अगर बात कर ले कैबिनेट की तो वी हैव गॉन विद Antec DF600 फ्लक्स जिसकी प्राइसिंग है 6000 रुपीज। टोटल पीसी बिल्ड वैल्यू पड़ रही है अराउंड 1,53,000 रुपीज के करीब। तो अगर आपको पीसी बिल्ड करना है तो जेटलैब स्टोर पर इमीडिएटली विजिट करिए।